कहता है वेल्डर बनने के लिए लाइसेंस चाहिए। नहीं मेरे भाई, वेल्डिंग मारने के लिए जिगर चाहिए, जो आग का गर्मी झेल सके। जिगर बस के न छोड़ा रंगदारी के दब्बा तोहरे नियन कांचे। मेरे भैया वेल्ड वाले भी एक इंडियन आर्मी की तरह है। अगर घर से एक बार निकल गए, पता नहीं घर सही सलामत पहुँचे गया नहीं। हर खत में पूछे मेरी माँ के घर कब आओगे। हमें नाम की जरूरत नहीं है, हमारे काम नहीं हवा बना रखी है। एक गेड़ी में सैड बिठाला तेरे जैसी